सभी लोग को दिखा रहा हूँ हेलीकॉप्टर मंडा भीम सिंह में हर साल केसर बाबा धाम मंदिर जी की पूर्णति 16वीं यहाँ पे हेलीकॉप्टर को बुलाते हैं। एसपी जी भाई जी ने आपको हर साल बुलाते हैं हेलीकॉप्टर को। आज भी दिखा रहा हूँ तुमको, पिछली बार मैंने दिखा नहीं पाया था। देख लो यहाँ पे हेलीकॉप्टर रुका है। यहाँ पे सभी जनता, खूब जनता भीड़ है देखने के लिए, खूब इकट्ठी है हेलीकॉप्टर को देखने के लिए, बैठने के लिए। धक्का में धक्के दे रही है, इसलिए मैं भी खड़ा था। थोड़ी सी धूप लग रही थी क्यों वहाँ पे। ये देखो खूब चलता है। राम राम, अगले ब्लॉक में